दोस्तों, आप लोगों ने अपने जीवन में अनेकों चिड़ियों को देखा होगा, लेकिन आज हम जिस चिड़िया के बारे में बात करने वाले हैं, शायद ही आप उसके बारे में जानते होंगे। दोस्तों, यह चिड़िया कुछ विशिष्ट प्रकार के घास तथा घास के बीजों को खाती है और इसे रेड मुनिया के नाम से जाना जाता है। यह बहुत शर्मीली और कम दिखाई देने वाली प्रजाति है। यह गौरैया के आकार की सुर्ख लाल रंग और चमकीली तिकोनी छोटी चोंच वाली आकर्षक पक्षी है। यह पक्षी आमतौर पर पानी वाली जगहों, घास के मैदानों तथा गन्नों के खेतों के आसपास व झीलों के किनारे उगी बड़ी घास के अंदर रहते हैं।